ये बलूचिस्तान गवर्नमेंट का जो है रिलीफ जिसमें राशन लेके आ रहे हैं, ये देखो ये फेंक रहे हैं, राशन फेंक रहे, वो सारे नीचे पड़ जाते हैं। ये देखो ये आवाम के साथ मजाक कर रहे हैं और ये सारे नीचे फेंक के पड़ जाते हैं। ये देख रहे हो, ये देखो ये आवाम के साथ मजाक कर रहे हैं। आप देखो ये पड़ गए, देखो ये तो रिलीफ नहीं है, ये तो आवाम को ऐसे बेवकूफ बनाने की चक्कर कर रहे हैं। ये देखो आवाम को यहाँ पे बुलाया कि भाई आ जाए, आपके लिए राशन लेके आ रहे हैं। अभी एली का जो है यहाँ पे ग्राउंड भी बना हुआ है, सब कुछ है कि वो जो है ग्राउंड कर सकते हैं, लैंड कर सकते हैं, लेकिन वो जो है ऊपर से जो है राशन फेंक रहे जो सारे नीचे